सच झूठ का निर्णय। रात का समय था। जोधपुर नगर का हलवाई दुकान बंद करने से पहले अपनी दिन भर की कमाई जोड़ने बैठा। उसने गिनना शुरू भी नहीं किया था कि कहीं से दो आदमी आ गए। वह थोड़ी थोड़ी मिठाई लेकर कुछ दूरी पर बैठ गए और धीरे धीरे खाने लगे। हलवाई अपने पैसों को गिन रहा था और वह दोनों बैठे बैठे उसे ध्यान से देख रहे थे। दुकान बंद करने के बाद जब वह रुपयों की थैली लेकर चलने लगा तो उन दोनों ने कहा, भाई हमारी थैली अब हमें दे दो। हलवाई को उनकी बातों पर बड़ा आश्चर्य हुआ। वह बोला, कैसी थैली? ये तो मेरी रुपयों की थैली है। दोनों ने फिर कहा, भाई बीच शहर में इस तरह डाका मत डालो। लाओ हमारी थैली हमारे हवाले कर दो। यह कहते कहते दोनों उसके हाथ से थैली छीनने लगे। हलवाई उसे देता क्यों? दोनों ओर से छीना झपट्टी होने लगी। उनका हल्ला गुल्ला सुनकर बहुत से लोग जमा हो गए। उनके आगे हलवाई कहता कि ये मेरी दिन भर की कमाई है। इसे ये दोनों ठग मुझसे जबरदस्ती छीनना चाहते हैं। इसके ही विपरीत दोनों आदमी उसमें रखे हुए पैसों को ठीक ठीक संख्या बताकर कहते कि इसमें हमारे इतने रुपए हैं, आप लोग गिनकर देख लीजिए। हम लोग ये थैली इसी के पास रखकर मिठाई खाने लगे। इसने उसे उठा लिया, अब मांगने पर देता नहीं। सुनने वालों के लिए इसका निर्णय करना कठिन हो गया कि यह थाली वास्तव में हलवाई की है क्या उन दोनों आदमियों की। यह लोग तीनों को पकड़कर जोधपुर नरेश राजा भगत सिंह के पास ले गए। राजा बड़े नीति कुशल थे। दोनों पक्षों की बातों से जब सच झूठ का निर्णय नहीं हो पाया तो उन्होंने एक कड़ाही में पानी गर्म कर थैली के पैसे उसमें डलवा दिए। पानी में डालते ही उनमें लगी हुई चिकनाई ऊपर आ गई। उसी से राजा को विश्वास हो गया कि ये आश्वश हलवाई के पैसे होंगे। उन्होंने उसकी थैली को उसे देकर उन दोनों को कारागार में बंद करवा दिया।